फिर अब बनाएंगे चिल्ली। इस बढ़िया मौसम में छिल्लियाँ खाएंगे। छिल्लियाँ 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 यार मैं इस बढ़िया मौसम में लुक एट दिस वेदर, इतने सही मौसम में अब हम खाएंगे छिल्ली। बुढ़ी माइक लग रही है। बस अब छिल्ली बनने छिल्ली खाएंगे। Been too long, मैंने जनरली खाई नहीं। Been too long। ओ यार इसमें है ही नहीं दाल। Oh my god, it just really यार क्या यार हमारे साथ पागल बना रहे हैं यार। Oh my god. Oh my god. ये मौसम है क्या चिल्लियों का? यार पता नहीं यार है ही। बरसातों में होता है। ये क्या है यार? ये तो बहुत बुरा हाल है। उसको दिखाऊंगा। Seriously, am I gonna make this now? 20 rupees का छल्ला था ये। Fuck man, You need to scam. clean this completely पहले। नहीं वो जल जाता है, उससे नहीं लगता है। This is a fucking scam bro। क्या खाना है इसको? अच्छा वैसे वो जो वो प्लेट होती है we needed that but we'll do it directly only। ये देखना नहीं है ऐसे तो क्या बनाऊं उसको? I know, ये मैं खा लूँ या ये तुम खा लो। Actually तुम ही खा लो। तुम नींबू और नमक भी लगाने वाले हो? क्या नहीं होता यार, this is such a shame। मैं इसको बता दूँगा वीडियो में। तुम्हें पता है क्या? तुमने कभी चाय और छिल्ली का मिक्सचर बनाया है? मतलब सॉरी चाय के साथ छिल्ली खाई है लाइक एक तरह से? इसको देख के वैसे कुछ मन कर रहा है। तो ऐसे लग रहा है कुतरा हुआ चूहे ने। It's going to take time। बंद करता हूँ। लो ऐसे नींबू लगा के। नींबू तो अच्छा लग रहा है बट इसमें छिल्लियाँ। छिल्लियाँ नहीं है सीरियसली, दैट्स सच अ वेस्ट। बट अब कुछ नहीं हो सकता। तो नमक कब डालना है इनमें? अब ऊपर से नमक स्प्रिंकल कर दूँगा। कहीं नींबू उसके ऊपर लगा के नमक कैसे करते हैं? बट देन Exactly, I thought so। करते हैं नमक। ये लाइट नहीं आ रही यहाँ पे। Is that what you're gonna do? यार तुम्हें मैं एक चीज़ दिखाता हूँ। बंदा यार कार धो रहा है बारिश में। ये देखो और उसने बकायदा बाल्टी भी रखी हुई है। So we started the morning well today। Exercise करके आए। I did my running and walking। Taran did his gym। उसके बाद हमने खाया केला, फिर ली थोड़ी सी सब्जियाँ and now after that healthy thing now we've switched to unhealthy and we just had samosas because just couldn't resist ourselves in this weather। Keep you posted for the whole day then। Bye bye। टाइम ले लो 11:50 और ओला सामने क्रेन आ गई खड़की। बारिश शुरू हो गई। दिल्ली वगैरह में तो बुरा हाल है, हमारे फिर भी सही है। थोड़ी बहुत कड़ियाँ हो रही हैं और उसके बाद हट जाती हैं। बाकी जगह सारी जगह नदियाँ बनी हुई हैं। मौसम चेक करो बाहर। You should rather ask me। चांप बन रही है। आई नो चांप बन रही है। मैंने देख लिया था कि आपने चांप खरीद दिया है। बहुत सारी चांप बन जाएगी ना। अब हम खेलेंगे बास्केटबॉल फॉर अ व्हाइल।
बारिश का टाइम हो गया 6:09 and look at this. पूछो मुझसे क्या बन रहा है? चाप बन रही है पता है, चाप बन रही है। मुझसे चाप बनने वाली है आज। मसाला टुडे विल हैव मसाला चाप। मसाला बाहर का मॉल देखना है, बाहर का मॉल है।